हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल डेली ब्यूटी टिप्स पर एक बहुत ही अमेजिंग से काढ़े के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि बदलते मौसम में कोरोना का टाइम चल रहा है। इस टाइम पर अगर सर्दी जुकाम थोड़ा सा भी हो जाए तो सबके मन में कितना डर बैठ जाता है कि कहीं कोरोना तो नहीं है। तो फ्रेंड्स, अगर मौसम के बदलते या फिर कुछ ठंडा गर्म खाने की वजह से आपको जुकाम खांसी हो भी गया है या फिर वायरल इन्फेक्शन हुआ है, तो आप इसके लिए मैं जो आपको इस वीडियो में काढ़ा बनाना सिखा रही हूँ, इसका इस्तेमाल करके आप अपने खांसी कफ की जो शिकायत है उसको दूर कर सकते हैं। और मेरा ये जो काढ़ा है, अगर आपको फीवर हो गया है, कैसा भी फीवर है, आपको कैसा भी इन्फेक्शन हो गया है, काफ़ी लोगों का आपने देखा होगा कि जुकाम खांसी हो जाता है, महीने हो जाते हैं, ठीक नहीं होता है। तो उसमें अगर आप मेरे इस काढ़े का इस्तेमाल करती हैं रोज़ डेली सुबह और शाम, यकीन मानिए आपके जो पुराने से पुराना जुकाम खांसी की शिकायत है, कफ अटका रहता है आपके यहाँ पर फेफड़ों में, ऐसा लग रहा है कि कफ काफ़ी अटका हुआ है, निकल नहीं रहा है, गले में कफ अटका हुआ है, गला काफ़ी बैठ गया है, साफ आवाज़ नहीं निकल रही है, तो आप मेरे इस बताए हुए काढ़े को बनाकर देखिए। एक बार 2 बार पी के देखिए दिन में, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा ये आपकी इम्यूनिटी को बहुत बूस्ट करेगा, काफ़ी जो प्रतिरोधक क्षमता है, रोगाणु से लड़ने की शक्ति है, उसको काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आपकी हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आपके वेट लॉस करने में भी ये ड्रिंक आपकी हेल्प करेगा, आपके खून को साफ करेगा और आपकी त्वचा को बहुत ज़्यादा ब्राइट, ग्लोइंग और यंगर लुकिंग बनाने में काफ़ी हेल्प करेगा। बस आप इस काढ़े को दिन में 2 बार सुबह और शाम को ज़रूर पीजिए। अगर आप 2 बार नहीं पी सकते हैं तो अगर आप सुबह सुबह खाली पेट पी लेते हैं तो भी चलेगा, तो भी आपको पूरा जो है अच्छे एकदम पॉजिटिव रिजल्ट देगा। बस इसे इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, मैं जैसे बता रही हूँ वैसे। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको एक इजी सा तरीका बता रही हूँ, वो ये है कि आप लीजिए 1 गिलास पानी एक बाउल में, इस तरह से इसे गर्म करने के लिए रख दीजिए। अब आप लीजिए, यहाँ पर मैं थोड़ा सा टुकड़ा ले रही हूँ नीम गिलोय का, इसे हम अच्छे से छोटे छोटे टुकड़ों में करके इसे इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के बाद दोस्तों आप इस पानी में बॉईल करने के लिए इसे डाल दीजिए और इसे अच्छे से बॉईल कीजिए। मैंने यहाँ पर 1 गिलास पानी लिया है और इसे जब तक बॉईल करेंगे जब तक कि ये पानी आपका आधा ना रह जाए। और जैसे ये पानी आपका आधा रह जाए आप गैस को ऑफ कर लीजिए। इस पानी को छान कर गुनगुना गुनगुना ही आपको इसका सेवन करना है। इससे आप देखेंगे कि जब आप इसे लगातार इस्तेमाल करेंगे कुछ हफ्ते भर तक, तो आप देखेंगे कि आपकी त्वचा अंदर से बहुत ग्लोइंग बनेगी, आपका खून एकदम साफ हो जाएगा, अगर किसी को दाने निकलने की शिकायत है वो दूर हो जाएगी। और जुकाम खांसी वालों, अगर आप इस काढ़े को पी लेते हो ना, तो यकीन मानिए आपका जुकाम खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आपको दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डॉक्टर के पास जाने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। और सुबह तो आप इसे खाली पेट पी लीजिए, और जब रात को आप इसको सोने से पहले पीती हैं तो पीने के तुरंत बाद आप इसको थोड़ा सा ढक के सो जाइए। और विक्स लीजिए, विक्स वेपोरब आता है, इसको पैरों की तलवे पर मसाज कर लीजिए, थोड़ा सा गर्दन पे मसाज कर लीजिए, नाक के ऊपर मसाज कर लीजिए, सो जाइए। सुबह तक आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये तो मेरा आज का छोटा सा लेकिन बहुत ही कमाल का नुस्खा। इसके अलावा आप जो है तुलसी का काढ़ा भी बना इसके अलावा दूसरे तरीके से बना सकते हैं काढ़ा। वो ये तो एकदम सिंपल है कि इसमें नीम गिलोय के टुकड़े काट कर कद्दूकस करके डाल दीजिए कूट कर। दूसरा ये कि आप एक बाउल में पानी लीजिए और उसमें आप नीम गिलोय के टुकड़ा लीजिए, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लीजिए, 2-4 तुलसी के पत्ते ले लीजिए, 1-2 काली मिर्च ले लीजिए, 2 लौंग ले लीजिए, अच्छे से कूट कर क्रश करके उनको अच्छे से बॉईल कीजिए। और जैसे ही पानी आधा रह जाए उसको छान कर गैस को बंद करके छान के उसका सेवन कीजिए। तो ये आपको और भी ज़्यादा एकदम तुरंत रिजल्ट देगा, क्योंकि इसमें हमने सारी चीज़ें ली हैं। तो आप इस तरह से भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, तो मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।